कैमरा আকিব যাচ্ছে, জল খাবে খাবে পান করবে। হ্যাঁ आपका होस्ट आप मुझको फ़ोन दे दीजिए। बहुत अच्छा है पानी, खराब नहीं है, अच्छा पानी है, शुद्ध है। यहाँ से निकलता हुआ यहाँ पर आ रहा है, कितना अच्छा लग रहा है देखने के लिए। फिर हम लोग निकल पड़े हैं रास्ते से, कलकत्ता से, और हमारा बस है वहाँ पर पिकनिक स्पॉट पे। तो हम यहाँ पर घूमने के लिए आए थे, तो थोड़ा जर्नी करेंगे, सफ़र करेंगे, कैसा लगता है ये सब। बहुत अच्छा लगा आपको। बहुत अच्छा लगा इस सफ़र पर। बहुत सारे लोग तो हाँ वहाँ पर खाना रेडी हो गया होगा, हमारे लिए वेट कर रहे थे। तो हम लोग वहाँ से खाना खा लेंगे और मैं अकेला ही खाऊंगा। और हम लोग हाँ सही रास्ते पे आ गए। मैं फर्स्ट बार वीडियो नहीं किया था, मिडिल पर जाकर वीडियो किया था। हम लोग एक बार बाई करते थे मतलब जब नाइट होगा तो नाइट हो जाएगा। तो हाँ वहाँ पर वाटरफॉल्स है, बहुत अच्छा वाटरफॉल्स है, बहुत अच्छा लग रहा है। सब लोग यहाँ पर बहुत सारा गाड़ी है, यहाँ पर बहुत सारा बॉक्स भी लेकर आए थे। हाँ यहाँ से हम लोग हाँ हम लोग मस्ती करते करते जाएंगे। फिर यहाँ से वाटरफॉल्स के साथ साथ हाँ मेरा सेल्फी स्टिक सब है ना। चलिए हम लोग बैक करके जा रहे हैं। बिट्टू चलिए यहाँ से हम लोग कैमरा का पकड़ लीजिए। मैं उतर गया। चलिए अब बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत अच्छा हमें बहुत अच्छा लगेगा। तो कैमरा फिर से मैं ले लेता हूँ और यहाँ से बहुत सारा बॉक्स चल रहा है, इसलिए सुनाई नहीं देगा होगा आप लोगों को। तो चलिए हम लोग आ गए हैं यहाँ पर, बहुत सारे यहाँ पर है। तो यहाँ पर बहुत शोर मचा रहा है, बॉक्स बड़ा बड़ा पत्थर एक साथ जाएंगे। इस बड़े बड़े पत्थर में हम लोग तो जाएंगे। चलिए यहाँ पर देख लीजिए, बहुत अच्छा लग रहा है। अमेजिंग, बहुत अच्छा लग रहा है, देख लीजिए। ये रांची में है, दसमफल्स नाम है। और यहाँ पर देख लीजिए सब ट्रिप पर यहाँ पर रेस्ट कर रहा है। और यहाँ पर हम लोग सब इंजॉय कर रहे हैं, बहुत अच्छा यहाँ पर देख लीजिए। सामने भी बहुत सारे है, यहाँ पर फोटो खींचने के लिए बोल रहा है। चलिए यहाँ पर बहुत सारा
टाटा बोल रहा है, तो टाटा। सो गुड नाइट सब लोगों को बाय कर रहा हूँ। अच्छा लगे तो बोल देना ये अच्छा लगा। चलिए हम लोग घूम के जाते हैं। ये बड़ा वाला पत्थर है, हम घूम के जाएंगे। मैं एक हाथ से फ़ोन पकड़ा हुआ हूँ ना, तो मैं रिक्स नहीं ले रहा, मैं घूमता हुआ आ रहा हूँ और फिर से घर पे जाने की कोशिश कर रहा हूँ। पूरी तरफ यहाँ पर बहुत अच्छा व्यू मिल रहा है, बहुत अच्छा फोटो क्लिक कर रहा है सब लोग। से हम भी उतरेंगे। वेट, थोड़ा सा फिसलन है, ऐसे बहुत सारा फिसलन है, घूमते घूमते आना पड़ रहा है। चलो बहुत सारा फिसलन है यहाँ पर, हम घूम के जाएंगे।